यही वो कफ सिरप है जिसने मध्य प्रदेश से लेकर राजस्थान तक खलबली मचा रखी है। इस संदिग्ध सिरप से मौत का ऐसा तांडव मचाया कि मौतों का सिलसिला थमने का नाम ही नहीं ले रहा। मध्य प्रदेश के छिंदवाड़ा में एक और मासूम बच्चे की मौत हो गई। मासूमों की मौत से छिंदवाड़ा से लेकर भोपाल तक हाहाकार मच गया। सिरप की जांच के लिए टीमों का गठन हुआ है। 66 सिरप की बोतल फ्रीज की गई है, जबकि 16 बोतल का सैंपल भोपाल लैब जांच के लिए भेजा गया। आलम यह है कि अब छिंदवाड़ा में वायरल की चपेट में आने वाले बच्चों का इलाज सिर्फ सरकारी अस्पताल में ही करने का फैसला हुआ है। यही वो कफ सिरप है जिसने मध्य प्रदेश से लेकर राजस्थान तक खलबली मचा रखी है। इस संदिग्ध सिरप से मौत का ऐसा तांडव मचाया कि मौतों का सिलसिला थमने का नाम ही नहीं ले रहा। मध्य प्रदेश के छिंदवाड़ा में एक और मासूम बच्चे की मौत हो गई। मासूमों की मौत से छिंदवाड़ा से लेकर भोपाल तक हाहाकार मच गया। सिरप की जांच के लिए टीमों का गठन हुआ है। 66 सिरप की बोतल फ्रीज की गई है, जबकि 16 बोतल का सैंपल भोपाल लैब जांच के लिए भेजा गया। आलम यह है कि अब छिंदवाड़ा में वायरल की चपेट में आने वाले बच्चों का इलाज सिर्फ सरकारी अस्पताल में ही करने का फैसला हुआ है। यही वो कफ सिरप है जिसने मध्य प्रदेश से लेकर राजस्थान तक खलबली मचा रखी है। इस संदिग्ध सिरप से मौत का ऐसा तांडव मचाया कि मौतों का सिलसिला थमने का नाम ही नहीं ले रहा। मध्य प्रदेश के छिंदवाड़ा में एक और मासूम बच्चे की मौत हो गई। मासूमों की मौत से छिंदवाड़ा से लेकर भोपाल तक हाहाकार मच गया। सिरप की जांच के लिए टीमों का गठन हुआ है। 66 सिरप की बोतल फ्रीज की गई है, जबकि 16 बोतल का सैंपल भोपाल लैब जांच के लिए भेजा गया। आलम यह है कि अब छिंदवाड़ा में वायरल की चपेट में आने वाले बच्चों का इलाज सिर्फ सरकारी अस्पताल में ही करने का फैसला हुआ है। यही वो कफ सिरप है जिसने मध्य प्रदेश से लेकर राजस्थान तक खलबली मचा रखी है। इस संदिग्ध सिरप से मौत का ऐसा तांडव मचाया कि मौतों का सिलसिला थमने का नाम ही नहीं ले रहा। मध्य प्रदेश के छिंदवाड़ा में एक और मासूम बच्चे की मौत हो गई। मासूमों की मौत से छिंदवाड़ा से लेकर भोपाल तक हाहाकार मच गया। सिरप की जांच के लिए टीमों का गठन हुआ है। 66 सिरप की बोतल फ्रीज की गई है, जबकि 16 बोतल का सैंपल भोपाल लैब जांच के लिए भेजा गया। आलम यह है कि अब छिंदवाड़ा में वायरल की चपेट में आने वाले बच्चों का इलाज सिर्फ सरकारी अस्पताल में ही करने का फैसला हुआ है। यही वो कफ सिरप है जिसने मध्य प्रदेश से लेकर राजस्थान तक खलबली मचा रखी है। इस संदिग्ध सिरप से मौत का ऐसा तांडव मचाया कि मौतों का सिलसिला थमने का नाम ही नहीं ले रहा। मध्य प्रदेश के छिंदवाड़ा में एक और मासूम बच्चे की मौत हो गई। मासूमों की मौत से छिंदवाड़ा से लेकर भोपाल तक हाहाकार मच गया। सिरप की जांच के लिए टीमों का गठन हुआ है। 66 सिरप की बोतल फ्रीज की गई है, जबकि 16 बोतल का सैंपल भोपाल लैब जांच के लिए भेजा गया। आलम यह है कि अब छिंदवाड़ा में वायरल की चपेट में आने वाले बच्चों का इलाज सिर्फ सरकारी अस्पताल में ही करने का फैसला हुआ है।